अगर आप 30 दिन तक फ्रिज के अंदर रहें तो क्या करेंगे? दिन एक शुरुआत में अंतिम क्षण आएगा, तुम सोचोगे भाई फ्री ऐसी मिल गया। दिन 5, अब बॉडी एक्यूट अनवेस्ट हो जाएगी कि तुम फ्रोजन पराठा जैसा फील करोगे और बोलोगे भाई ये क्या बकचोदी कर दी। दिन 10, हाथ पैर सुन्न होना, मोबाइल की स्पीड भी 2G जैसी होगी। दिन 15, अब दिमाग अजीब नाश्ते की कल्पना करें, केचप बोतल से भी बातें तुम करने लगोगे। दिन 21, तुम कंबल को भगवान लाट लगाओगे और बाहर वाले लोग बोलेंगे ये बंदा पागल हो गया है। दिन 30, तुम पूरी तरह से ह्यूमन आइसक्रीम बन जाओ और बॉडी बोलेगी बस कर भाई। फिल्मों में ये अजीब लगता है, लेकिन असल जिंदगी में फ्रिज के अंदर रहना खतरनाक हो सकता है।